नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल आयुर्वेदा हर्बल की ओर पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे सीतोपलाद चूर्ण के बारे में कि सीतोपलाद चूर्ण के फ़ायदे क्या हैं, इसका सेवन कैसे करते हैं तथा इसके दुष्प्रभाव क्या हैं, किन किन रोगों में लाभकारी है। दोस्तों, अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी अपडेट हमारी तरफ से हो तो आप लोगों तक पहुंचाया जा सके या पहुंच जाए। धन्यवाद। दोस्तों, ये जो सीतोपलाद चूर्ण अभी मेरे पास है, दीनदयाल औषधि कंपनी का है, आप देख भी रहे हैं। तो सीतोपलाद चूर्ण जो कि यहाँ लिखा भी गया है ज्वर, श्वास व खांसी में लाभकारी है। तो ये दोस्तों बहुत ही गुणकारी औषधि है खांसी के लिए, श्वास संबंधी समस्याओं के लिए तथा ज्वर, अगर किसी को बुखार हो रहा है लगातार काफ़ी दिनों से बुखार बना हुआ है या गले में खराश टाइप में कोई समस्या है तो इसके लिए यह बहुत ही गुणकारी दवा है। तो दोस्तों, आइए इसके हम कंपोजिशन के बारे में आपको बताते हैं। इसका कंपोजिशन क्या है, कौन कौन सा इंग्रेडिएंट इसमें मिला होता है। तो दोस्तों, इसमें मिश्री, बंसलोचन, पिपली, छोटी इलायची, दालचीनी, ये सब चीज़ें मिलाकर बनाई जाती है सीतोपलाद चूर्ण, जिसमें बंसलोचन जो होता है आपकी बहुत ही गुणकारी औषधि है। यही इसका मेन इंग्रेडिएंट है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि सीतोपलाद चूर्ण के यूज क्या हैं, सीतोपलाद चूर्ण के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसमें आप लोग देख रहे हैं कि पुराना बुखार, श्वास, खांसी, भूख न लगना, शारीरिक क्षीणता, अरुच, नाक व मुँह से खून आना, हाथ पाँव के तलुओं में जलन आदि में लाभकारी। ये औषधि जो है दोस्तों, अगर किसी को भूख नहीं लग रही है, लॉस ऑफ एपेटाइट वाली कंडीशन बनी हुई है, तो उस अवस्था में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। और जैसे कभी कभी क्या होता है, किसी के नाक व मुंह से खून आ जाता है, तो उसमें भी ये दवा लाभकारी होती है। और आपको बता दें कि इसका प्राइस क्या है। तो ये 60 ग्राम की दवा जो है 107 रुपये की है, जो कि दीनदयाल कंपनी की है। दोस्तों, आइए हम लोग इसके सेवन विधि के बारे में देखते हैं। तो इसमें आप लोग देख रहे हैं कि मात्रा लिखा गया है 1 से 3 ग्राम दवा जो है, इसका चूर्ण जो है प्रातः व शाम के समय शहद के साथ या चिकित्सक के निर्देशानुसार। तो आप लोग इसका 1 या 3 ग्राम दवा जो है शहद के साथ आप लोग इसको ले सकते हैं। धन्यवाद।